ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों अब आप खैर वाफियत से होंगे। रियाद हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो मेरे भाई आज ये वीडियो दिखा रहा हूँ जिसमें आपको 20 बकरियाँ दिखा रहा हूँ। बकरियाँ बड़ी ज़बरदस्त हैं, बड़ी बकरियाँ हैं। खड़े होके वीडियो बना रहा हूँ। देखिए मेरा इतना ऊपर कैमरा जो है ना लेके खड़ा हूँ, अपनी हाइट से भी ऊपर है। लेकिन मेरे दोस्त बकरियां आपको वादे नज़र आ रही हैं, बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी वाली बकरियां। ये इसमें एक छोटा ये बकरा खड़ा है, ये इसमें नहीं होगा लाट के साथ। बाकी सारी बकरियां बड़ी हैं। ये बकरा टेढ़ी में है, बरबरे में, लेकिन बाकी बकरियां जो है ना ये प्रिंट में बड़ी खूबसूरत हैं। और राजनपुरी सफ़ेद बकरियां भी इसमें शामिल हैं। ये टोटल बकरियां 20 हैं और इनका रेट थोड़ा सा होगा। जो भी भाई ख़रीदना चाहे जल्दी रब्ता कर ले ताकि आपको फ़ायदा मिले कि थोड़े से रेट में आप बकरियां ख़रीद सकें। मैं कोशिश करूंगा बैक कैमरे से आपको दिखाऊंगा। फ्रंट कैमरे का दिखाने का मकसद यही होता है कि आपको वाज़े पता चले कि जूमिंग वाले चक्कर से भी आप बच जाते हैं। तो इस वजह से मैं आपको फ्रंट कैमरे से दिखाता हूँ। इनका ज़रा रिज़ल्ट नहीं होता ना, तो बैक कैमरे का रिज़ल्ट ज़रा अच्छा होता है, सही बातें समझ आती है बकरियों की। तो बैक कैमरे से मैं फिर आपको साफ़ वीडियो दिखाता हूँ। इस वीडियो में जितना बकरियां हैं ना ये सारी मुंह से माशाल्लाह 4 दांत भी हैं, 6 भी हैं और हैं सारी क्रॉस हो चुकी हैं। जिस ब्रीडर से क्रॉस हुई हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये 2 ब्रीडर हमारे पास बड़े खड़े हैं, बड़े नकोड़े वाले तोता फेस ब्रीडर, अच्छे ब्रीडरों से क्रॉस हुई है। अगर आप लेना चाहेंगे तो ब्रीडर साथ, अगर ब्रीडर कहेंगे तो ब्रीडर भी आपको साथ देंगे। वो लास्ट में आपको नज़र आ रहे होंगे, उधर सामने देखें। तो ये ब्रीडर आपको मैं दिखाऊंगा, बड़े खूबसूरत ब्रीडर हैं यार। और बकरियां भी सारी माशाल्लाह एक दूसरे से बढ़ के हैं, किसी में कमी नहीं है। और जो बंदा कार्गो के लिए ऑर्डर करेगा तो कार्गो भी आपको मिल जाएंगी जहां कहेंगे, क्योंकि पूरे पाकिस्तान में हमारी कार्गो सर्विस अवेलेबल है। और अगर आना चाहते हैं, मैं हर वीडियो में अपनी लोकेशन बताता हूँ। मेरी लोकेशन है डेरा गाजी खान, फार्म का नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म। मेन जो मेरा एड्रेस है चुंगी नंबर 5 जामपुर रोड डेरा गाजी खान, और बाईपास के नाम से भी मशहूर है। जो जामपुर रोड पे बाईपास है ना, ये डेरा गाजी खान डिफेंस के बिल्कुल साथ हमारा जो है ना फार्म है, मेन रोड के ऊपर। आप यहाँ आ सकते हैं परचेजिंग के लिए। जितना भी जानवर आपको चाहिए, जिस नस्ल के टेडी, बरबरी, अबलग, बीतल, नागरा और मक्खी चीनी, जितना भी नस्लें हैं आपको चाहिए तो वो मिल जाएंगी। प्रेग्नेंट कहेंगे तो प्रेग्नेंट बकरियां भी हमारे पास मौजूद होती हैं। अगर आप बच्चों वाली बकरियां लें वो भी मौजूद होती हैं। यानी कि माल हुई बकरियां जो माल हो जाती हैं बकरे से, वो भी लेना चाहें तो वो भी आपको मिल जाएंगी। हर नस्ल की बकरी हमारे पास मौजूद है और हर क्वालिटी की। पट्ठें भी मौजूद हैं। छोटी पट्ठें जो होती हैं 15,000 से लेकर 18,000 रुपये तक रेट होता है पट्ठों का, और 14,000 से लेकर 18,000 रुपये तक इनका रेट होता है, वो भी हमारे पास मौजूद होती हैं। बाकी मेरे भाई हर किस्म की आपको मैंने वीडियो दिखाई है। कुर्बानी वाले अगर बकरे लेना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता करें, जितना भी आपको चाहिए मिल जाएंगे। अबलग बकरे कहें तो मिल जाएंगे, बीतल, नागरा और मक्खी चीने और राजनपुरी, हर क्वालिटी हमारे पास हर टाइम अवेलेबल होती है। बाकी आप लोकेशन मेरी जानते हैं, मेन एड्रेस भी मेरा है जो मैंने आपके साथ शेयर कर लिया है। और इसके साथ मैं आपको बैक कैमरे से वीडियो दिखाता हूं और इनके रेट भी बताता हूं। जितना हो सके मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मेरा एक फ़ेसबुक पेज है जिसका नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म। मेरे पेज को फॉलो करके लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर एक बार कर दिया करें। बाकी जिस किस्म की अगर वीडियो आपको ज़रूरत है, बकरियां देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स कर दिया करें या व्हाट्सएप पे मेरे से रब्ता कर लिया करें। 3 नंबर मेरे मौजूद खड़े हैं वीडियो के ऊपर, इन नंबरों पे आप हमसे रब्ता करें। निज़ाम भाई, साजिद भाई और मेरा नंबर अपना भी है। ठीक है, इंशाल्लाह मेरे भाई वीडियो आपको अच्छी लगेगी। बैक कैमरे से आपको वीडियो दिखाता हूँ, बड़ी पसंद आने वाली वीडियो है और मुनासिब से रेट और थोड़े से रेट बड़ी बकरियों के। बकरियाँ देखिए क्वालिटी में माशाल्लाह ज़बरदस्त हैं और इनके जो रेट है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बकरियाँ देख लें आप माशाल्लाह। अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। माशाल्लाह मेरे भाई ये दिखा रहा हूँ आपको बैक कैमरे से। देखें बकरियाँ देखें, इतना बड़ी बकरियां हैं। और जो रेट होता है ना वो मैं जैसे थोड़े थोड़े मुनासिब, ऐसा समझो कि गोश्त के रेट भी मैं नहीं लेता आपसे, थोड़े से रेट लेता हूँ।
तोता फेस वाली बकरियां, इनके फेस देखें, हो करीब से मैं कोशिश करके आपको एक एक बकरी करीब से दिखाऊंगा। और कमज़ोर बकरी या छोटी बकरी हम नहीं रखते हैं। जितना भी बकरियां सारी खूबसूरत और बड़ी बकरियां। ये बीतल है माशाल्लाह देखें, और ये लायलपुरी बकरी है, और वो भी लायलपुरी है देखें प्रिंट में। और ये देखें कितना खूबसूरत ये बड़ी बकरी जा रही है लायलपुरी। और ये ब्लैक जो है ना डब्बे में, ये भी प्रिंट वाली है। और तरह कर लेते हो यार, हर क्वालिटी मेरे पास हर टाइम होती है। जिस दिन भी आप आना चाहें तो लोकेशन मैंने आपके साथ शेयर की हुई है। इस तरह की बकरियां सिर्फ मेरे पास होती हैं। रेट मैं आपको थोड़े से देता हूं मुनासिब, और बहुत कम रेट देता हूं। और रेट के हवाले से अगर आप चेक करें, मंडियों का विज़िट करें, बेशक करें। और अगर कहीं भी आप से जानवर ख़रीदें, अपनी मर्ज़ी से ख़रीदें, लेकिन मेरे पास आके मेरा फार्म का विज़िट करके मेरे रेट तो ज़रा चेक करें। आपको पता चले कि इतना यहाँ से कितना मुनासिब रेट पे जानवर आपको मिलते हैं और किस तरह के जानवर हमारे पास होते हैं। मैं आपको बार बार यही कहता हूँ, आप जहाँ से लेते हैं तो बिल्कुल लें, लेकिन एक बार विज़िट करें यार मेरे फार्म का। जितना दोस्त आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं रियाद भाई हम पहले जहाँ से ख़रीदते थे तो किसी और से, मंडियों से तो हमें माल महंगा मिलता। मंडियों से असल में ये होता है मेरे दोस्त कि अगर आप लेते हैं ना मंडी से, कोई उनको गंदम खिला के आता है, कोई आटा खिला के आता है, कोई किस तरह उनका पेट बड़ा करके बकरियों का लेके आते हैं, तो फिर उनको मोशन लग जाते हैं। जब आप लेके जाते हो या फारे की वजह से वो मर जाती हैं बकरियां, फिर आपको टेंशन होती है। मंडियों की ख़रीदारी ऐसी होती है, नुक्स ऐप वाला जानवर भी जो है ना लोग जो है ना दे देते हैं, पता तो नहीं चलता। यहाँ से आप अपनी मर्ज़ी का एक एक बकरी को चेक करके लें कि क्या रेट है हमारे और कितना, यानी कि आपकी सहूलत है मेरे भाई आपके लिए कि आप हर जानवर को एक एक करके देखते हो, तसल्ली से ख़रीदते हो। तो इंशाअल्लाह आपके साथ हर किस्मी तावन करेंगे। जितना मेरी वीडियो देख रहे हैं दोस्त, बस छोटी सी रिक्वेस्ट, लाइक और शेयर हमारा हक बनता है। आपने हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना है। इंशाअल्लाह हम आपके साथ हमेशा रहेंगे। तो आपकी सपोर्ट है, मैं आपकी सपोर्ट की वजह से जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह खुश हूँ। और आप जो है ना हमारे साथ जो चल रहे हैं, हमने आपके साथ यही करना है कि छोटे से थोड़े रेट हर किस्मी जानवर आपको दिखाते हैं। मैं आपकी खातिर हर किस्मी वीडियो लाता हूँ डेली की, और जानवर भी मुनासिब रेट वाले। और जो बाहर कंट्री में मेरी वीडियो देखते हैं दोस्त अहबाब, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और जो यहाँ देख रहे हैं मेरी वीडियो को पाकिस्तान में, तो उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। बस कमेंट्स में सिर्फ हमारी हौसला अफजाई के लिए कमेंट आपने छोड़ना है, और रेट जो है ना मैं आपके साथ शेयर करता हूँ मेरे भाई। एक मुनासिब सा रेट होता है। आपको पता है मेरा इतना रेट कभी मैंने नहीं लगाया जितना कि मेरा कोई कस्टमर नाराज़ हो जाए। बकरियां तो देखें यार, दिल खुश करने वाली वीडियो है आपके साथ। और इनका जो रेट बनता है ना, मुनासिब सा रेट है। देखें इतना बकरियां, ऐसी बकरी अगर तैयार हो जाए ना, 4 महीने की प्रेग्नेंट हो, तो इसका रेट बनता है कम से कम 80-90 हज़ार रुपये। उससे ऊपर देते हैं, कम नहीं देते। लेकिन मैं आपको जो सारी बकरियों की लाट दे रहा हूँ ना, वो है सिर्फ 32,000 रुपये में। 32 यानी 32,000 में मैं आपको दे रहा हूँ ये बकरियाँ। जो भी दोस्त ख़रीदना चाहे जल्दी रब्ता करें, इंशाल्लाह आपके साथ मेरी डील ओके हो जाएगी। तो मैंने रेट भी आपके साथ शेयर कर दिया मेरे भाई। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जब भी आप रब्ता करेंगे तो रब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। ज़िंदगी रही तो मेरे माशाल्लाह भाईजान, ये बकरे हैं जिससे बकरियां हम क्रॉस करवाते हैं। बकरे की शक्ल सूरत देख लें, ज़रा टाइम नहीं था इसलिए मैंने उनका थोड़ी वीडियो लगाई है। देखें माशाल्लाह इनकी क्वालिटी, इनके झालर और इनके फेस देखें, ठीक है ना। इस बकरे से क्रॉस करवाई हुई हैं बकरियां। ये बकरे भी एक खड़े हैं, ठीक है ना। ऐसे बकरे फेस देखें, तोता फेस, बिल्कुल मुड़े हुए फेस, और बकरे भी VIP। वैसे हमारे पास हर जानवर होता है। ये देखें बरबरे भी खड़े हैं ब्रीडिंग के लिए, और वो भी बरबरा खड़ा है। देखें क्वालिटी वाला जानवर, शेरा भी खड़ा है माशाल्लाह। और बकरे अच्छे हैं, और इस बकरियों के लिए ये बकरे बेस्ट होते हैं। इन्हीं से क्रॉस करवा के हम बकरियां आगे भी सेल करते हैं, और जो लेके जाता है अल्हम्दुलिल्लाह खुश होता है दोस्त, आप दुआएँ करते हैं।